वो जब मूवी रिलीज हुई थी दैट्स द डे वी स्टार्टेड टॉकिंग राइट नाउ आई कैन एक्चुअली टॉक अबाउट इट सो द ट्रिप हैज फाइनली बिगन चाय कॉफी में जो बात है वो और किसी चीज में नहीं है वाइन ग्लासेस You. Good morning and hello my happy faces. Welcome back to my channel. I know मैं बहुत टाइम बाद पोस्ट कर रही हूँ एंड आप लोगों को आई थिंक पता होगा अगर आप मेरे चैनल पे हो ऑलरेडी तो आपको पता होगा कि क्यों मैं पोस्ट नहीं कर रही थी. आई वॉज जस्ट लाइक टेकिंग अ ब्रेक सम टाइम ऑफ फॉर माई ओन वेल बींग बट आई गेस आई एम बैक. आई थिंक आई एम गोना स्टार्ट व्लॉगिंग अगेन. ये व्लॉग जो है हमारी एनिवर्सरी का व्लॉग होने वाला है. हम लोग आज जा रहे हैं एक छोटी सी ट्रिप पे. बहुत ही पास है जगह हम जा रहे हैं. 2 घंटे की ड्राइव है. अभी 10:30 बज रहे हैं. सुबह दीदी आई और थोड़ा बहुत खाना वाना उन्होंने बना दिया तो मैं दिखाती हूँ कि हम क्या क्या खा रहे हैं. क्योंकि हम 2 दिन के लिए जा रहे हैं मतलब 2 nights 3 days. फ्रिज में जितनी भी चीजें थी मैं तो कि चलो खत्म करते हैं जो भी बचा कुचा है वो सब. अरे दाल और मेथी भी पड़ी हुई है कल की अगर खानी है तो. बट हाँ लाइक आई जस्ट वांट टू से दैट आई एम सो ग्रेटफुल कि आप लोग इतना मतलब मेरे बारे में केयर करते हो. बहुत लोगों ने ना मुझसे पूछा जब मैं पोस्ट नहीं कर रही थी ऑब्वियसली विद यू नो वट एवर दैट हैपेंड. बट बहुत लोग मुझसे पूछ रहे थे कि आप ठीक हो कि नहीं. इवन बहुत लोग निपुण के इंस्टाग्राम पर जाके उससे पूछ रहे थे कि दीदी ने बहुत टाइम से पोस्ट नहीं करा है सब ठीक है कि नहीं. एंड आई थिंक आप लोगों ने गेस कर लिया था कि समथिंग इज ऑफ बिकॉज आई वॉज ऑब्वियसली नॉट इन द जोन टू पोस्ट एनीथिंग ऑन सोशल मीडिया एंड दिवाली से पहले लाइक यू नो एवरीथिंग हैपेंड. राइट नाउ आई कैन एक्चुअली टॉक अबाउट इट. मैं अब थोड़ा सा आई थिंक आई एम स्ट्रांग इनफ दैट आई कैन एक्चुअली टॉक. बट हाँ इट डिड टेक मी सम टाइम to you know heal and not just me even Nipun as well. I think grieving is very important. You have to let out, you have to understand how you're feeling and this is obviously not you know a very easy situation to be in. In fact bahut logon ne like I was surprised by the amount of DMs that I got from all of you all that this something similar has also happened with you as well. And obviously like you know शुरू का जो pregnancy का period होता है nobody you know wants to publicly share because it's obviously starting का period होता है थोड़ा risky होता है and उसके बाद slowly with all the tests and everything you know you feel that अच्छा ठीक है ये ठीक चल रहा है and then you actually announce and we had also thought कि हम लोग another 1 month में like when I touch 6 months then we would probably you know announce and share that news with you all because you know you all are part of my happy face family. But obviously God had some other plans and yes this is what it is and we just you know wish to believe that the decision we took was something that was good for us, good for the baby and we trust God's plan. I've shared my feelings in terms of the 2 posts that I did. It took me obviously some time, it took both of us some time and learn to believe that there is something good that will happen you know whenever it has to happen, whenever the time is right. And as I said like I can literally like ab main baat kar pa rahi hu but otherwise I was obviously not in good state of mind for a few weeks but it's been I think about a month and we've both like you know recovered well. We both have now started our office. I took like a break from work as well. I just feel that this entire experience made our relationship, our bond like as husband and wife more stronger. Yeah, and I think kuch logon ne guess bhi kar liya tha that I was pregnant. See, like with all this it comes with a lot of unsolicited advice from that few 0.5% people that are there that aapne ye nahi kara hoga, aapne ye nahi kara hoga, aapne ye kara hoga. But honestly, nothing could have prevented this. I don't think that this was anybody's fault. I think शुरू में हाँ आप अपने आप को blame करने लग जाते हो कि यार मैंने ये अगर ऐसे करा होता ये अगर ऐसे करा होता. But I have accepted that it is nobody's fault. It's all for the good. जो हुआ अच्छे के लिए हुआ जो कहते हैं ना. तो yeah. I know that you all missed my vlogs. I know you all missed my happy face and I think the reason for us to also share it on social media, I think some like वही मैं 0.005 जो लोग हैं वो कहते हैं कि आपने डाला क्यों social media पे. And मुझे ऐसा था कि क्यों नहीं. मतलब एक तो first you know it's fine to talk about it, it's fine to also share it because मैं हर अच्छी चीज़ तुम लोगों के साथ share करती हूँ तो बुरी चीज़ बुरा वक्त क्यों नहीं. And आप लोगों ने बहुत अच्छे से मेरा साथ दिया है इन सब चीज़ों में तो उसके लिए मैं बहुत बहुत शुक्रिया कर रही हूँ आप लोगों का. आई एम रियली ग्रेटफुल फॉर दैट ऑनेस्टली. ट्रस्ट मी लाइक आई हैव गॉन थ्रू ऑल ऑफ दोस, आई हैव गॉन थ्रू ऑल द कॉमेंट्स. लाइक इतनी रात को ना मैं लेट के पूरे सारे कॉमेंट्स पढ़ती थी. ऑब्वियसली मेड मी वेरी इमोशनल बट
I've gone completely off track कि मैं क्या बोल रही थी, but get the gist right. किचन पे लेके चलती हूँ और दिखाती हूँ कि क्या खा रहे हैं हम लोग आज. चार बॉइल्ड एग्स खा रहे हैं हम, थोड़ा सा पनीर सॉटे बड़ा हुआ था तो मैंने कहा ये कर देते हैं, और साथ में बादाम और अखरोट है ये हमारे सूप वाले. एक कोकोनट वाटर है आज तो इसको हम शेयर कर लेंगे. तुम ब्लैक कॉफी अभी बना रहे हो? ये ना बड़ी गंदी हो गई थी मशीन की, मैं कॉफी नहीं पी रही थी इतनी, बट निपुण ने ना इसको मस्त एकदम साफ कर दिया तो बिल्कुल नई टाइप्स लग रही है, नई नवेली टाइप्स. और अभी निपुण थोड़ी सी कॉफी बना रहे हैं यहाँ पर. ये रही ना फिल्टर इज हियर. मैंने ना कहीं नए नए पैक्स कॉफी के खोले नहीं थे तो अभी ये बिल्कुल अनओपन्ड है. वाला मैंने अभी रिसेंटली खोला है, तो ये वाला है मोका, ये वाला जो है वो ज्योति ने भेजा था तो मैं यही यूज कर रही थी मोस्टली जितनी कॉफी पी रही थी. अभी आज जो है हम ब्लैक कॉफी के लिए ये बनाने वाले हैं. हाय, गुड मॉर्निंग, आर यू एक्साइटेड? वाह, दो चम्मच ना, दो चम्मच तो डाल ही दो. नहीं पर दो चम्मच तो डालो, कितना, दो कप डाल रहे हो ना. अपन इतनी स्ट्रांग पीनी तो वही अलग से. अच्छा थोड़ी सी हाँ ठीक है. कितना कप डाला है पानी? टू कप. टू कप्स ओनली? टू कप्स. ये गरम क्या किया है माइक्रोवेव में? ओ हाँ, अच्छा ये तो मैं मेन तो बताना भूल ही गई कि आज पता है क्या हुआ. दीदी आई, सूजी इतनी थी, मैंने कहा फिर दीदी सूजी बेसन और ओट्स तीनों को मिक्स करके जो बनता है बना दो. ये पहले इंसान होंगे जो कोकोनट वाटर के साथ ब्लैक कॉफी पी रहे हैं. पहला नहीं होगा, कोई हमारे दोगा. काफी खाना है हमारे पास, मतलब अपना हमने वेकेशन यही बना लिया. पैक्ड, मैंने तो अपना सामान रख लिया है, निपुण अपना उसमें लेके जा रहा है थोड़ा बहुत सामान, मैं रेडी भी हो गई हूँ. अभी तो क्या, मैंने बहुत ही कंफर्टेबल सा आउटफिट पहना हुआ है, मैं भी दिखा दी थोड़ी देर में. तो दिस इज माई आउटफिट, बहुत ही कंफर्टेबल आउटफिट है, मतलब गाड़ी में ही बैठना है, ड्राइव करना है, तो आई थॉट कि चलो जितना कंफर्टेबल हो उतना बढ़िया है. ये एक्चुअली जो टॉप है और जो पैंट्स हैं, पैंट्स तो क्या ब्लिस क्लब ने बहुत पहले मूव ऑल डे पैंट्स भेजी थी, मैं बहुत ज़्यादा पहनती हूँ, बट ये जो टॉप है ये इनकी कॉटन नेट टॉप है, एंड ये इन्होंने मुझे भेजा था फॉर अक्टूबर नवंबर के कोलैब्स, नवंबर का कोलैब, एंड यू नो द ब्रांड वाज रियली रिस्पेक्टफुल ऑफ द फैक्ट दैट आई नीडेड सम टाइम ऑफ, एंड मैंने नवंबर में बहुत सारे कोलैब्स जो है वो टर्न डाउन करे हैं, बट आई थिंक दिस इज व्हाट आई नीडेड. आई वाज नॉट रेडी टू कम बैक ऑन यूट्यूब येट. ये हो गया मेरा मेकअप, बस बहुत थोड़ा सा आप लोगों ने देखा, स्किन केयर कर लिया और कंसीलर, लिपस्टिक, ब्लश, दैट्स इट. वहाँ जाके तैयार होंगे, अभी तो एफर्ट नहीं है, अभी तो आंखें भी ऐसी लग रही है कि नींद आ रही है, काजल वाजल कुछ भी नहीं लगाया, आईलाइनर भी नहीं लगाया. 12 बज चुके हैं, मुझे 11:30 तक निकल जाएंगे, अभी 2 घंटे लगेंगे पहुंचने में, तो 2:30 बजे तक भी पहुंच जाए, 2 बजे का चेक इन है, सो दैट्स फाइन, और उसके बाद थोड़ा चिल विल मारेंगे. एंड मैं वेट कर रही हूँ निपुण को, कितनी देर है पूछते हैं. तो हस्बैंड अभी तक रेडी नहीं हुए हैं, पैकिंग नहीं खत्म हो रही है, मतलब अच्छा. तो यूट्यूब पर लगने को मैंने कहा था, अब निपुण का फाइनली पैक हो गया है, और मेरा कहाँ है, हाँ मेरा इधर है. आई एम एक्साइटेड, अच्छा लगेगा थोड़ा बाहर घूमने फिरने में. ऐसा नहीं है कि हम लोग नहीं जा रहे थे, हम घर से ना मतलब चेंज के लिए हम लोग भी थोड़ा थोड़ा ऐसे रोज रात को थोड़ा वॉक पे निकल गए, या थोड़ा कॉफी पीने चाय पीने निकल गए, तो वो चीज़ बड़ी हेल्प करी हमें कि मतलब, क्योंकि मेरा घर पे मोस्टली है कि मैं घर पे बैठी रहती हूँ, तो वैसे यू नो आई डोंट माइंड, बट स्टिल लाइक कभी कभी लगता है कि चलो यार बाहर चलते हैं. तो दिस वॉज आई थिंक अ गुड अपॉर्चुनिटी फॉर अस टू जस्ट गो आउट एंड हैव अ गुड टाइम, इन्जॉय ईच अदर्स कंपनी एंड जस्ट रिलैक्स. या चलो लेट्स गो. सो द ट्रिप हैज फाइनली बिगन, और निपुण के घटिया गाने भी जो मुझे सुनाने वाला है पूरी ट्रिप पे. निपुण एक प्लेलिस्ट है जो बस वो वही कुछ कुछ ऐसे गाने हैं जो मैंने सुने भी नहीं हुए हैं, सो यू कांट इवन लाइक सिंग अलोंग दोस सॉन्ग्स. तुमने सारे गाने सुने हैं टेक्निकली, बट यू कांट. एग्जैक्टली, लाइक आई डोंट नो द लिरिक्स ऑफ दोस सॉन्ग्स, एंड देन व्हाट फन इट इज जब आप गाना गा नहीं सकते हो. तो
अब मैंने निपुण को आज बोला है कि मेरे भी गाने चलेंगे, यूजुअली लाइक जैसे हिंदी गाने हो गए या फिर पुराने इंग्लिश सॉन्ग जिसको आप साथ में गा सकते हो, और निपुण नए नए गाने ना निकाल लेता है कहीं कहीं से। नहीं तो मैं भी पुराने इंग्लिश गाने सुन लेता हूँ, ऐसी क्या बात है। हाँ तो नहीं कर सकती। हाँ तो अब मेरा फोन कनेक्ट होगा इसके बाद। विंटर्स का टाइम थोड़ा सा शुरू हो गया ना, तो सन अभी अच्छा लग रहा है, वरना पहले लगता था हाई गर्मी गर्मी। तो हम लोग सोचे थे मूंगफली भी ले चलते हैं। बाय द वे हम लोग कहाँ जा रहे हैं? हम लोग जा रहे हैं थेमिस मड हाउस जो कि रोहतक में है, और यहाँ से 2 घंटे की ड्राइव है। वो 7-8 घंटे वाली ड्राइव का मन नहीं था अभी, क्योंकि वो थोड़ा हेक्टिक भी हो जाता है। तो अभी हमने एक छुट्टी ली है मंडे की, और मंडे को हमारी एनिवर्सरी है। तो एज यूजुअल जब भी हमारा कोई ऐसा इवेंट होता है तो हम उसी दिन वापस आ रहे होते हैं, चाहे मेरा बर्थडे हो या फिर हमारी एनिवर्सरी। तो देखते हैं मंडे को थोड़ा सा एक अच्छा सा डिनर विनर भी कर लेंगे, देखेंगे, अभी प्लान नहीं है। बट राइट नाउ वी आर हेडेड, स्टार्ट हो चुकी है जर्नी। 2:45 का ईडीए है, तो देखते हैं कब तक पहुंचते हैं। आई डोंट थिंक हम बीच में रुकेंगे, बिकॉज हमारे को ऐसे कुछ खाने वाने का भूख नहीं है, हम मतलब बिल्कुल खा पी के ठुस के आ रहे हैं। तो या लेट्स लेट द रोड ट्रिप एनिवर्सरी ट्रिप बिगिन एंड वील सी यू व्हेन वी रीच देयर। टाइम हो चुका है 2:46 और हम लोग ऑलमोस्ट पहुंच चुके हैं। मतलब ये जो प्रॉपर्टी है उसकी एक मतलब थोड़ा सा एक लेन सी है जो बड़े ही बम्पी राइड सी हो रही है, ऐसा लग रहा है। पता नहीं कौन सी हम राइड पे हैं, बट हमें दिख रहा है सामने जो रिजॉर्ट है। सो वी आर हियर। So we have checked in and अभी हम property का tour ले रहे हैं। So this is like the play area, activities वगैरह है यहाँ पे, zip lining and all that है, which is complimentary। तो अभी हम वही देख रहे हैं। हमारा है रॉयल फैमिली विला, अभी आज के लिए हमें ये मिला है और कल वापस से क्लासिक विला है। बस आई एम श्योर ठंड है तो हम ये pool types तो use नहीं कर पाएंगे। So we are actually just sitting here at the restaurant for some welcome drinks. So we opted for like chai and coffee. मतलब था काफ़ी सारी चीज़ें थी, पर हमने कहा चाय कॉफ़ी में जो बात है वो और किसी चीज़ में नहीं है। जैसे हमने ऐसे प्रॉपर्टी का टूर वगैरह कर लिया है, अभी थोड़ा सा हम बाद में थोड़ा रेस्ट करके फिर खुद भी देखेंगे, एक्सप्लोर करेंगे। साइकिलिंग भी है यहाँ पे, जैसे हमने गोवा में करी थी तो वो भी कर सकते हैं। पूल है, बट मुझे लगता है कि अभी पूल के लिए थोड़ा सा ठंडा वाला मौसम हो गया है, तो वी माइट नॉट डू दैट। तो 11,800 वी आर पेइंग फॉर द फैमिली, 24K for 2 nights, which includes our breakfast and dinner. Yeah, one major meal. Basically one major meal. तो I think हम lunch तो नहीं करेंगे, हम dinner ही करेंगे. Right, anniversary के लिए. Happy anniversary. हम वही बात कर रहे थे कि हमें कितने साल हो गए हैं। सो बेसिकली वी स्टार्टेड टॉकिंग जब क्या है वो अजब प्रेम की गजब कहानी, वो जब मूवी रिलीज हुई थी, दैट्स द डे वी स्टार्टेड टॉकिंग। सो दैट वाज इन 2000 यू व्हाट एवर, लाइक यू मैसेज्ड मी एंड आई डिड रिप्लाई टू यू, ऐसी बात नहीं है। उसके अगले दिन हमारी बात हुई थी, बट 2009 में वो मूवी आई थी। और आई थिंक इट वाज द फर्स्ट डे फर्स्ट शो, तुम भी गई थी? मैं तो रात को गई थी, इवनिंग में घर वालों के साथ। So we exactly know the day that we pinged, like you pinged me. It's been what, like 13 years now? Right? 2009 se 2022. Yeah. And we... Ek saal aur aur fir? Meri umar kaid. Umar kaid. 14 saal ki umar kaid. Nibun to yehi bolta hai ki ta gandhe aaya tha. Thank you. Chai versus coffee. Cheers. My coffee does not have any sugar in it. And we've come to the pool area. जैसे मैंने बोला वैसे ठंड काफ़ी है, तो पूल में तो नहीं जा रहे, बट हमें मंजियाँ दिख रही हैं, तो हम सोच रहे थे ना मंजियों पर लेटते हैं, दैट वुड बी फन। इज द मंजी लाइफ हैज चूजन अस, मजा नहीं लाइफ, मंजी लाइफ। मजा आ रहा है। टिंड पे ना गिर जाए बस। स्पोर्ट्स शूज तो लाई नहीं। हाँ स्पोर्ट्स शूज कभी लाती हो? कभी लाई हो जिंदगी में? पता नहीं क्यों खरीद रखे हैं। हो पाएगा? चल शर्ट लगी। अभी गिरी। ये गिरी।
ये देखो हार गई। चढ़ के जाना होता है। क्या ही हो रहा है, ये नीचे इसके अंदर से जाना होता है। अब ये थोड़ा ना कर सकती, पागल हो जाओ। वहां से चढ़ना होता है, यहाँ से उतरना होता है। जाना हो जाएगा, इतना भी एडवेंचरस नहीं हूँ मैं अभी। तुमने शूज पहने हुए हैं ना? You have to repeat शुरू से। ओए ओए निपुन, I don't think this is the right way. I don't know. Okay. सारी तो टूटी हुई है रस्सियां, देखना जरा। देख यहीं पे ही गड़बड़ हो रही है। Cause you are going to do this because निपुन तदेवा loves to climb everywhere he can find. तो यहाँ तो होना ही था, बस हड्डियाँ मत तोड़ना अपनी। Be careful, please. Oh my God, this is so scary to even look. Yay! I win. Amrut. हम लोग रूम में आ गए हैं। मैंने सोचा एक बार दिखा देते हैं रूम टूर। This is the entry of the room which you enter from, and this is Mr. Husband. और I really like this. Yeah, I really like this wall and you know like few art pieces that they have kept. Every day. Ooh, right. हाँ, एंड द रूम इज क्वाइट, मतलब ठंडा है फर्श, सो दिस हैज अ नाइस प्लेस टू सिट एंड नाइस। द वन थिंग आई रियली लाइक अबाउट दिस रूम इज द इंटीरियर्स, लाइक काफी थॉट प्रोसेस है इन इंटीरियर्स के लिए। तो आप देखोगे जैसे थोड़ी थोड़ी जगहें हैं, तो वहाँ पे जूट की चीज़ें रखी हुई हैं, तो विच इज क्वाइट नाइस। एंड आई रियली लाइक दिस अलमीराज। ये हमारा बेड हो गया, थोड़ा बहुत सामान यहाँ है। हाँ फोन, वो द गाय सेड कि जैसे विलन नहीं मिलाता था मूवीज में, सो ये ऐसे वाला फोन है, याद आ गई बिल्कुल मतलब। एंड देन ये थोड़ा बहुत यहाँ पे फ्रेम्स हैं, दिस इज अ ह्यूज मैक्रमे हियर, एंड देन देयर इज दिस मिरर सिचुएशन, नाइस। और वो पुफी है, पुफी बाथरूम नहीं देखा हमने वैसे। ओके ओ नाइस, लाइट आ रही है अच्छी। एंड दिस इज द वॉशरूम, ओ इट्स अ बिग वॉशरूम, बट डजंट हैव अ टब। Oh no, it wish it had a tub. कल जो हम रूम में रुकेंगे वो मे बी इससे थोड़ा बेटर है शायद, थोड़ा 19-20, ये पता नहीं, बट वो थोड़ा इससे 800-700 रुपए एक्सपेंसिव है। सो या तो नाउ वी जस्ट गोना चिल, थोड़ा सा रेस्ट करते हैं। चार बज चुके हैं, हमने थोड़ी बहुत एडवेंचर एक्टिविटीज कर ली है, बट अभी बहुत कुछ है जो हम देख रहे थे, तो थोड़ा सा रेस्ट करते हैं, फ्रेशन अप होते हैं और फिर जाएंगे। बट या आई होप दैट सो फार यू आर एंजॉइंग द व्लॉग, इवन आई एम एंजॉइंग लाइक स्पीकिंग टू यू ऑल आफ्टर सो लॉन्ग। मैंने काफी टाइम बाद व्लॉग करा है तो अच्छा लग रहा है मुझे भी। सो हियर्स एन अपडेट फॉर यू ऑल, हम लोग काफी अच्छा सोए, मतलब रेस्ट करा हमने और तैयार हो चुके हैं। एज यू कैन सी थोड़े कपड़े भी चेंज हो चुके हैं, थोड़ा आई लाइनर लगा लिया है मैंने, मैंने कहा चलो थोड़ा सा तो अपनी यू नो खूबसूरती बाहर निकालते हैं। भूख भी लग रही है, लंच नहीं करा था हमने, एंड मिस्टर हस्बैंड इज ऑल्सो हियर। हम घर से फ्रूट्स लाए थे बाय द वे, तो वो खा रहे हैं और साथ में थोड़ी थोड़ी वाइन भी चल रही है। एंड नाउ लेट्स गो हेड आउट। अरे उछल के पकड़ के और फिर उसके बाद स्विंग। बचपन में नहीं करते थे ऐसे। लाइव म्यूजिक चालू होगा 7 बजे, बट हमने अपना टेबल रिजर्व कर दिया है। हमारी वाइन हमारे सामने है, मेरी कंपनी मेरे सामने है, बढ़िया सी कम कम वाइन ग्लासेस। यू एंड दिस इज वी आर गोना ईट समथिंग बिकॉज़ हमें भूख लग रही है, हमें लंच नहीं करा है, बट थोड़ा छुटपुट खाएंगे और फिर उसके बाद डिनर तो है ही। सो हम लोग आ चुके हैं वापस रूम पे और मैंने बहुत ही अपना सुंदर सा एक नाइट सूट पहन लिया है। काफी सारे ब्रांड्स हैं जिन्होंने मुझे यू नो ओवर द टाइम दिवाली के आसपास काफी सारी चीजें भेजी थी जिनको मैं ड्यू क्रेडिट नहीं दे पाई। दिस नाइट सूट पीस विच इज लाइक सुपर कंफर्टेबल और वेलवेट टाइप्स है और एकदम वार्म है, तो ये वेदर के लिए बहुत बढ़िया है। सो दिस हैज बीन सेंट टू मी बाय डैफोडिल कंफर्ट वेयर, तो उन लोगों का जो इंस्टाग्राम पेज है वो मैं नीचे डाल दूंगी। थैंक यू सो मच फॉर सेंडिंग इट, आई एम सॉरी कि मैं आपको सही टाइम पे क्रेडिट नहीं दे पाई, बट अब मैंने पहना है पहली बार एंड आई एम लविंग इट इन इट, लाइक आई फील सो नाइस। लेट मी शो यू द फुल लुक ऑफ दिस वन। सो दिस इज द नाइट सूट और काफी कंफर्टेबल है, मतलब इतना कंफर्टेबल है कि मैं इसको सुबह
ब्रेकफास्ट वाले एरिया पे भी जरूर पहन के जाऊंगी एंड आई लव इट सो मच. मैं अपना जरा मेकअप शेकअप उतार के थोड़ा बहुत स्किन केयर का मैं सामान लेकर आई हूँ तो वो करूंगी. वॉच सम टीवी, लेट्स सी व्हाट आवर प्लान इज. फिनिश द एंटायर बॉटल ऑफ वाइन टुडे. खाना वाला खाया काफी सही था, मतलब वैसे ना प्रॉपर देसी टाइप खाना, सो विच वॉज रियली नाइस. वाली रोटी, साग, घर वाला चिकन टाइप फील. उसके बाद हमने थोड़ा बहुत वॉक करा, काफी अच्छा था. लाइव म्यूजिक था जो बहुत ही अच्छा एम्बियंस हो गया था पूरा. ऑल इन ऑल आई थिंक टुडे वाज लाइक अ सुपर्ब डे. वी रियली एंजॉयड इट, वाज लाइक अ गुड चेंज फॉर अस आल्सो. लाइक ऐसा नहीं है कि हम बिल्कुल ही बैक टू नॉर्मल हो गए. लाइक देयर आर स्टिल मोमेंट्स वेयर यू नो यू फील दैट वॉइड यू फील, बट आई थिंक यू काइंड ऑफ लर्न टू लिव with you know that experience only to you know hopefully make you stronger and feel that huh you can come back even stronger. This I'm just gonna end tonight's vlog and ye jo property hai humne khud book kari hai, iska jo link hai wo main niche dal dungi, aap log thoda apne aap explore bhi kar sakte ho, dekhte hain kaisa rahega. Abhi kal thoda bahut plans to hai, horse riding karenge, yoga nibun bol raha hai karenge subah and all that, so dekhte hain kal ka kya hota hai. Aap logon ko milungi next vlog mein jo ki main kal start karungi. If you enjoyed watching it and seeing me after a long time, I really enjoyed vlogging after a long time. So please वीडियो को लाइक कर देना, मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना एंड आई एम गोना सी यू ऑन माय नेक्स्ट वीडियो. बाय.